अमेरिका के कैलिफोर्निया में सोमवार को एक छोटा प्लेन रिहायशी इलाके में क्रैश हो गया। ये प्लेन 2 मकानों के ऊपर गिरा और धमाके के बाद आग लग गई। एक डिलीवरी ट्रक समेत कई वाहन इसके चपेट में आ गए। इस हादसे के बाद 2 लोगों की मौत हो गई, वहीं 3-4 लोग घायल हो गए हैं। इसके साथ ही 10 घरों को काफी नुकसान हुआ है।